दोस्तों ये पल्सर 125, इसका जो है चैन से कट की आवाज़ आ रही थी। इसके चैन सेट की देख सकते हो, अभी एडजस्टिंग भी बची हुई है, ऐसा नहीं है, ये आपको दिखाई देती होगी, लेकिन चैन से कट की आवाज़ आनी चालू होगी। अब इस गाड़ी का फिर हमने चैन लॉक खोल के देखा तो आप लोग देख सकते हो चैन लॉक कटा हुआ है दोस्तों, आपको दिखाई देता होगा, ये रहा, इधर से भी कटा हुआ है, इधर से भी कटा हुआ है दोस्तों। अब इसका हम लोग नया चैन लॉक डालेंगे। यदि आपकी बाइक से भी चैन से कट की आवाज़ आती है तो अपनी बाइक का चैन लॉक एक बार चेक करिए और उसको बदलवा दीजिए। ज़्यादा नहीं, 20 से 30 रुपये कीमत होती है दोस्तों। अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।